मैथ का क्वेश्चन देखते हैं। एलसीएम एचसीएफ का क्वेश्चन क्या है, वह बड़ी से बड़ी संख्या ज्ञात कीजिए जो 25, 35, 40 और 30 को पूर्णतः विभाजित करेगी। तो इसमें से हमें देख के बताना, जब भी बड़ी से बड़ी संख्या पूछे तो एचसीएफ निकालना होता है। एचसीएफ क्या होता है, एचसीएफ वह बड़ी से बड़ी संख्या होती है जो दी हुई संख्याओं को पूरी तरह से विभाजित कर दे। तो इसका एचसीएफ निकालते हैं हम। तो एचसीएफ में क्या करते हैं, सबसे छोटी संख्या लेंगे, फिर इससे बड़ी संख्या को भाग देंगे। तो 25 से बड़ी संख्या क्या है 30, ये कितनी बार गया, एक बार, तो 25 से करना 25, जो शेषफल बचेगा अब इन सबसे जो बड़ी संख्या है उसको लेंगे। तो इससे बड़ी संख्या क्या है 35, इनको काटेंगे 5 सत्ते 35, तो पूरी कट गई। इन सबका एचसीएफ क्या हो गया 5। अब ये देखते हैं जो एक संख्या और बची हुई है कटती है इससे या नहीं, अगर ये कट गई तो एचसीएफ 5 ही हो जाएगा। था 5 अट्ठे 40, तो इनका एचसीएफ क्या आ गया 5 हो गया। डी ऑप्शन हो गया सही।